إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم بھائیو اور معزز خواتین رمضان کے اس بابرکت مہینے میں پوری دنیا کے مسلمانوں کی ایک عادت یہ بھی ہے کہ وہ رمضان کے اس مہینے میں ہی اپنے مال کی زکوٰۃ نکالا کرتے ہیں۔ تو رمضان کا مہینہ جہاں روزے کا مہینہ ہے، جہاں قرآن کی تلاوت کرنے اور سننے کا مہینہ ہے، وہیں رمضان کا یہ مہینہ پوری دنیا میں زکوٰۃ نکالنے کا مہینہ بھی ہے۔ اگرچہ کہ شریعت کے اندر ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ یہ زکوٰۃ رمضان کے مہینے میں ہی نکالی جائے، لیکن لوگوں نے ایک طریقہ اپنا لیا ہے، ان کو حساب کرنے میں بھی اس سے آسانی ہوتی ہے، کیونکہ ایک سال گزرنے کی جو بات ہے زکوٰۃ میں، تو یہ ہجری کیلنڈر کے لحاظ سے ہے، تو ان کو ہجری کیلنڈر یہ رمضان کا مہینہ بڑی آسانی سے یاد رہتا ہے، اور اس لحاظ سے وہ رمضان کے مہینے میں اپنے مال کی زکوٰۃ نکالتے ہیں۔ اچھی بات ہے، اور پوری دنیا میں تقریباً یہ چیز پائی جاتی ہے، لوگ اس مہینے میں زکوٰۃ نکالتے ہیں۔ اسی لیے زکوٰۃ جو کہ ایک دینی فریضہ ہے، یہ صرف ایک چیریٹی نہیں ہے جیسا جو ہے دوسرے ادیان اور مذاہب میں یہ چیز پائی جاتی ہے کہ وہ چیریٹی کہتے ہیں، یا جسے ہندی میں دان کرنا کہتے ہیں کہ دان کیا۔ تو یہ سب چیزیں جو یہ جو الفاظ ہیں نا، یہ عربی زبان میں اس کے لیے بہت سے اور دوسرے الفاظ موجود ہیں، لیکن قرآن میں اللہ تبارک و تعالی نے اس عبادت کے لیے دو لفظ استعمال کیے ہیں، اور وہ دونوں الفاظ زکوٰۃ اور صدقہ۔ زکوٰۃ بھی کہا ہے اور صدقہ بھی کہا ہے، اس عبادت کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے یہ دو الفاظ استعمال کیے۔ اور آج کے اس خطبے میں میرے بھائیوں، یہ دو الفاظ اللہ تعالی نے اس عبادت کے لیے کیوں استعمال کیے ہیں، اور ہمیں بھی یہی دو الفاظ یوز کرنا چاہیے۔ کبھی بھی اس کا ترجمہ کرتے ہوئے چیریٹی نہیں کہنا چاہیے، یا دان جو ہے، یا خیرات، یا اس طرح کے الفاظ نہیں یوز کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ زکوٰۃ کہیے، صدقہ کہیے۔ کیا ہے؟ پہلے صدقے کے تعلق سے ایک چھوٹی سی بات ذکر کر دوں، پھر زکوٰۃ جس کا استعمال زیادہ ہوا ہے اس کی طرف ہم انشاءاللہ آئیں گے۔ تو پہلی بات، صدقہ عربی زبان میں یہ صدقہ کا لفظ صدق جو ہے، عربی میں ایک لفظ ہے صدق، کہتے ہیں صاد دال قاف صدق، اس کے معنی ہوتے ہیں سچائی کے جو۔ اور یہ صدقہ لفظ استعمال کیا گیا ہے اس عبادت کے لیے، جو انسان اپنے مال میں سے کچھ خرچ کرتا ہے اللہ کے راستے میں، اللہ تعالیٰ نے جہاں بتایا ہے خرچ کرنے کے لیے وہاں خرچ کرتا ہے، تو اسے صدقہ کہا گیا۔
जो सिद्क के लफ्ज से है, जिसके माने सच्चाई के होते हैं, इससे ये बात समझ में आती है कि अल्लाह तबारक व तआला ने ये लफ्ज इस्तेमाल किया इस इबादत के लिए कि ये माल खर्च करना ये ईमान की सच्चाई की दलील है। तो सदका के लफ्ज में ये चीज पाई जाती है मेरे भाई। जब आदमी माल की ज़कात निकालता है तो ये उसके ईमान की सच्चाई की दलील है। ईमान के दावे तो बहुत होते हैं, लेकिन क्या वाकई दिलों में ईमान है, वाकई ये ईमान दिलों में पाया जाता है या नहीं पाया जाता, उसकी सच्चाई को अगर नापना है, अगर सच्चाई को जानना है, तो देखो अगर आदमी अपने माल की ज़कात निकालता है, सदका करता है, तो समझो कि ये ईमान इसका सच्चा है। तो सदके का लफ्ज इस्तेमाल किया। अब ज़कात का लफ्ज इस्तेमाल किया, जिसका इस्तेमाल ज़्यादा है कुरान में भी और हदीस में भी। इस इबादत के लिए ज़कात का लफ्ज ही ज़्यादा इस्तेमाल किया गया। और ज़कात के अरबी जबान में दो माने आते हैं, और इन दोनों माने के लिहाज से हमेशा हमें इसको ज़हन में रखना चाहिए। पहले भी मैंने जिक्र किया है, मुझे याद है, लेकिन मैं आज फिर उसे रिपीट करता हूँ आपको याद दिलाने के लिए कि जब ये इबादत अदा करते हैं तो हमारे जहनों में ये चीज़ रहनी चाहिए कि ज़कात का लफ्ज़ अल्लाह ताला ने इसके लिए इस्तेमाल किया। ज़कात के ये दो माने अरबी जबान में। पहला माना ज़कात का है अन्नोमो वज़ियादा, अरबी में कहते हैं ज़कात व अन्नोमो वज़ियादा, यानी ज़कात का माना होता है बढ़ना ज्यादा होना। और दूसरा माना ज़कात का होता है तज़किया, हम कहते हैं सफाई, अत-तत्हीर अरबी में कहते हैं, उससे सफाई, सफाई का होना, सफाई तत्हीर का माना। और इन दोनों माने के लिहाज से ज़कात का लफ्ज़ कुरान में भी हदीस में भी इस माली इबादत के लिए इस्तेमाल किया गया है। मैं उसी की आपके सामने आज के इस खुतबे में वजाहत करना चाहता हूँ। और वही चीज़ आपको जब ये इबादत आप अदा करते हैं तो उसको जहन में रखना चाहिए। तो सबसे पहली बात क्या है कि इससे माल में इजाफा, ज्यादती की बात, यानी ज़कात का लफ्ज अल्लाह ताला ने इस्तेमाल किया, जबकि हकीकत यह है कि हम अपने माल में से कुछ हिस्सा निकालते हैं, हम निकालते हैं, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला ने कहा कि यह ज्यादती है, आपके माल में इससे इजाफा हो जाएगा और माल बढ़ जाएगा, माल कम नहीं होगा। हदीस में ये बात आई है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि मा नक़सत सदक़तुम मिन मालिन, कि सदका कभी माल में कमी नहीं करता। बज़ाहिर तो लगता है कि आपका माल चला गया है, लेकिन हकीकत में सदके से माल में कोई कमी नहीं होती, कमी नहीं होती, बल्कि ये हकीकत है कि माल और बढ़ जाता है। अब ये माल बढ़ने की क्या शक्लें हैं, एक तो आखिरत में और दूसरे दुनिया में। आखिरत वाली बात तो हर कोई समझता है, लेकिन दुनिया के लिहाज से भी माल में इजाफा होता है। इससे कैसे इजाफा होता है, कभी आदमी उसके बारे में सोच में पड़ जाता है कि हम माल निकाल रहे हैं तो इजाफा कैसे होगा। तो आखिरत के लिहाज से पहले जिक्र कर दूं, इसमें तो किसी को कोई इश्काल नहीं। आखिरत में ये माल ज्यादा होता है मेरे भाइयों, दो तरह से, एक तो क्वांटिटी के लिहाज से और दूसरे क्वालिटी के लिहाज से, यानी इसकी क्वांटिटी में भी इजाफा होता है क़यामत के दिन, और इसकी क्वालिटी भी बढ़ जाती है, जो हमने खर्च किया उसकी क्वालिटी भी बढ़ जाती है। ये क़यामत के दिन की बात कर रहा हूँ। इसके लिए कुरान की एक आयत और एक हदीस पेश करता हूँ, क्योंकि वक्त बड़ा मुख्तसर होता है खुतबे का, तो बात चाहता हूँ मुकम्मल हो जाए। कुरान में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, वो आयत आप बार बार सुनते रहते हैं, अल्लाह के रास्ते में खर्च करने की फजीलत में बयान किया है, उस मिसाल दे करके कि जैसे कोई एक दाना जमीन में खर्च कर, जमीन में डालता है एक दाना, जिससे सात बालियां निकलती हैं, और सात बालियां में से हर बाली के अंदर सौ सौ जो है दाने हैं, तो एक दाने के बदले में सौ दाने जो है ये
क्वांटिटी है मेरे भाइयों, क़यामत के दिन जो हम माल अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं, जो भी हम अल्लाह के लिए देते हैं, तो कल क़यामत के दिन अल्लाह ताला हमें क्वांटिटी में इतना इजाफा कर देगा कि 700, एक दाने के बदले में 700, एक रुपये के बदले में 700 रुपये, 700 जो है। कहा जाता है कि दुनिया की कोई ऐसी तिजारत नहीं है जिस तिजारत के अंदर कभी इंसान को बहुत ज़्यादा फायदा होता है, तो 20% 30% किसी में बहुत ज़्यादा हो गया तो 50% ले लीजिए आप, 100% का भी आप तसव्वुर नहीं करेंगे। यहाँ क्या है, 700% प्रॉफिट जो है। सलफ में से एक आदमी के बारे में ये बात आती है कि एक मर्तबा एक शख्स ने आकर के उनका कोई सामान खरीदना चाहा, उन्होंने पहले से नियत कर ली थी कि हम ये अल्लाह के रास्ते में दे देंगे, तो आकर के कहा किसी ने इतने में मुझे ये सामान दे दीजिए। कितना प्रॉफिट दे रहे हैं, 20% 30%। कहा कि और कितना दे सकते हो, बढ़ाता गया आदमी 50% तक जो है प्रॉफिट। मैं ये तर्जमे के साथ कह रहा हूँ, अरबी के ये अल्फाज नहीं है, सिर्फ समझने के लिए आपको ये बातें कह रहा हूँ। कोई भी आदमी दुनिया में कितना प्रॉफिट किसी को दे सकता है, यही होता है। तो उसने कहा कि मैंने ये सामान पहले ही 700 प्रॉफिट के साथ बेच दिया, यानी अल्लाह ताला के लिए नियत कर ली है कि इसको मुझे अल्लाह के रास्ते में देना, जहां मुझे 700% प्रॉफिट मिलेगा। तो एक तो मेरे भाइयों, ये क़यामत के दिन की ये ज्यादती जो क्वांटिटी के लिहाज से है, दूसरी जो है क्वालिटी के लिहाज से, ये हम जो चीज़ देते हैं दुनिया में बहुत मामूली है मेरे भाइयों, लेकिन क़यामत के दिन जो हमें इसका अजर व सवाब मिलने वाला है वो क्वालिटी के लिहाज से बहुत ही उम्दा, उसका हम दुनिया के अंदर तसव्वुर नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि जन्नत की नेमतें ऐसी हैं कि माला आयन उन रात वला उदन उन समयत वला खातर अला कल्बे बशर की, वो नेमतें तो ऐसी हैं कि कभी किसी कान ने सुना नहीं, किसी आंख ने देखा नहीं, और कभी दिल में वो ख्याल भी नहीं आया होगा, क्योंकि दिल में हमारे वही ख्याल आते हैं जो हम दुनिया में देखते हैं, और जन्नत की नेमतों का दुनिया की नेमतों से कोई मुकाबला नहीं है। तो फरमाया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में कि जब तुम में से कोई आदमी अल्लाह के रास्ते में एक खजूर का एक दाना खर्च करता है, वो लोग ज्यादा खजूर ही देते थे सदक़े खैरात। तो खजूर इसीलिए उसका लफ्ज ज्यादा अरबी जबान में इस्तेमाल होता है, हदीस में इस्तेमाल होता है। कहा कि अगर तुम में से कोई आदमी अल्लाह के लिए हलाल कमाई से एक खजूर का दाना दे देता है अल्लाह के रास्ते में, तो अल्लाह ताला उसे अपने दाएं हाथ से कबूल कर लेता है और फिर उसको बढ़ाता है बढ़ाता है बढ़ाता है, यहां तक कि वो एक पहाड़ के मानिंद हो जाता है। एक खजूर का मामूली दाना क्वालिटी वहां क्या होगी, पहाड़ जैसी होगी मेरे भाइयों। ये इजाफा प्रॉफिट का, ये प्रॉफिट मेरे भाइयों, ये इजाफा दुनिया में कभी हम तसव्वुर नहीं कर सकते। तो ये जो हमको मिलने वाला है, इसके बारे में क़यामत के दिन उसका जिक्र था, दुनिया के लिहाज से किस तरह से अल्लाह ताला माल में इजाफा करता है। तो इसके लिए कहा गया है, लोगों ने जिक्र किया कि ये हिस्सी लिहाज से भी होता है। हिस्सी लिहाज से मतलब ये होता है कि आप उसे देख भी सकते हैं, महसूस भी कर सकते हैं, और मानवीय लिहाज से होता है जिसका मतलब होता है कि आपको देखने में तो कमी लग रही है लेकिन हकीकत में वो इजाफा हुआ है। तो ये जो है किस तरीके से अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से ये इजाफा होता है, इसकी चार शक्लें हैं मेरे भाई। दुनिया के अंदर हम जो माल भी अल्लाह के लिए खर्च करते हैं तो किस तरह से इजाफा होता है हमारे माल में, उसकी चार जो है शक्लें हैं। पहली शक्ल ये है कि जैसे ही कोई शख्स अल्लाह के रास्ते में कुछ देता है,
अल्लाह के दो फरिश्ते मुतय्यन हैं जो दुआ देते हैं, वो इसी काम के लिए मुतय्यन हैं, वो दुआ देते हैं कि अल्लाहुम्मा आती मुनफिकन खलफा, अल्लाहुम्मा आती मुनफिकन खलफा, कि ए अल्लाह तू देने वाले को और इनायत कर दे, ए अल्लाह तू देने वाले को और इनायत कर दे। ये अल्लाह के फरिश्तों की दुआएं क्या समझते हैं आप, मकबूल नहीं होती हैं? हमारा तो यकीन है, ये ईमान है कि फरिश्तों की दुआ है जो यकीनन कबूल होती है और अल्लाह ताला इजाफा करता है। और तजर्बा भी है मेरे भाई, तजर्बा भी है। ये पूछिए उन तमाम भाइयों से जो अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं। ज़ाती तौर पर मुझे भी तजर्बा है कि जब भी हम अल्लाह के लिए कोई चीज़ देते हैं तो कहीं ना कहीं से वैसा इंतज़ाम अल्लाह ताला की तरफ से उससे ज़्यादा हो जाता है, किसी न किसी शक्ल में माल उससे ज़्यादा आ जाता है। अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से ये निज़ाम है। ये अल्लाह के फरिश्ते दुआ करते हैं, अल्लाह ताला और इनायत फरमाता है। दूसरी जो है कि बाकायदा अल्लाह तबारक व ताला के फरिश्तों को ये आर्डर होता है, अल्लाह ताला की तरफ से ये आर्डर है कि जो भी अल्लाह के लिए खर्च करते हैं दुनिया में, उनके माल के इजाफे की जो जाहिरी शक्लें हैं, जिस तरह से जो असबाब हैं, जो रीज़न हैं, वो पैदा कर दिए जाते हैं उनके लिए, उसकी एक हदीस आपके सामने पेश करता हूँ। एक मशहूर सहाबी, वो कहते हैं, ये सही बुखारी और सही मुस्लिम की हदीस है, इसमें शुबहे की भी कोई गुंजाइश नहीं है सेहत के बारे में, यानी बिल्कुल ऑथेंटिक बात है ये सही बुखारी और सही मुस्लिम की हदीस, कि एक मर्तबा एक सहाबी के जो है, एक शख्स जो है गुजरते हुए, एक शख्स की बात है ये सहाबी, वो गुजर रहे थे रास्ते से, तो उन्होंने सुना बादल जो है चल रहा है, बादल हवाओं में उड़ता है, और एक आवाज़ उन्होंने सुनी जो बादल की तरफ से आ रही है कि इसके हदीकत फलान, इसके हदीकत फलान। अल्लाह तबारक व तआला का ये निज़ाम है कायनात में मेरे भाइयों। अल्लाह तबारक व तआला ने ये निज़ाम रखा है बादलों का, और हर एक के साथ फरिश्ते होते हैं, और फरिश्ते ही ये सब जो है जहां उनको आर्डर होता है कि यहां बारिश बरसाना है वहां बारिश जो है बरसाते हैं, अल्लाह ताला के फरिश्ते होते हैं साथ में। तो उस फरिश्ते को ये आर्डर हो रहा था कि आप ये बादल फलां जगह पे ले जाओ और वहां पे बारिश बरसाओ। उस शख्स का बयान ये है कि मैंने ये नाम सुना तो मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ, और मैंने सोचा कि मालूम करूं कि ये बादल कहां जाकर के बरसता है, तो वो बादल के साथ साथ वो चलता गया कि देखें बारिश कहां हो। उसके बाद वह एक जगह पहुंचा जहां बादल बरसना शुरू हो गया। बादल जो है बारिश हो रही है, पहाड़ी एरिया है वहां पर, और वहां पे बारिश हो रही है, बारिश जो है पहाड़ के रास्ते से आ रहा है जमीन की तरफ और उस खेत की तरफ जो वहां पाया जाता है, और उस खेत की एक नाली है जिस नाली में पानी बह रहा है, और वहां पर एक आदमी अपने बाग की सिंचाई कर रहा है, यानी वो बाग अपने बाग की तरफ, अपने खेत की तरफ पानी को मोड़ ले रहा है। तो गए ये शख्स, कहा कि जाकर के मैंने उसको पूछा आपका नाम क्या है, तो उसने वही नाम जिक्र किया जो इसने बादल में सुना, बादल से जो आवाज आ रही थी वही नाम था। तो अब ये हो गया, यकीन हो गया कि इसी के खेत की सिंचाई के लिए ये हुक्म था फरिश्ते को कि यहां पर ले जाकर के बारिश बरसाओ। उसके बाद उसने पूछा कि मैंने ये नाम बादलों में सुना था, ये बताओ कि आखिर ऐसी क्या नेकी है तुम्हारे पास कि इसकी वजह से अल्लाह ताला की तरफ से ये हुक्म फरिश्ते को। कहा कि सिर्फ इतनी बात है कि जो भी जमीन से पैदावार होती है तो उसका 1/3 मैं अल्लाह के लिए, अल्लाह के रास्ते में निकाल देता हूं, 1/3 मेरे अपने बीवी बच्चों के लिए, और 1/3 फिर से दोबारा इसी जमीन में बीज वगैरह डालने के लिए जो खर्चा आता है, जो खेती करने के लिए खर्चा आता है, उसके लिए मैं इस्तेमाल कर लेता हूं। ये वो उसने बात कही, कहा यही वजह है। तो ये मेरे भाइयों अल्लाह ताला की तरफ से इंतजाम होता है। जो भी तिजारत करते हैं उन्हें ये बात समझना चाहिए
कि किसी भी आदमी को अपने काम में प्रॉफिट कब होता है, फायदा कब होता है, जब उसके कस्टमर आते हैं, जब लोग आएंगे खरीदेंगे तब तो नफा कमाएंगे। वरना कितने ऐसी दुकानें होती हैं, खुलती हैं, बाद में मालूम हुआ कि लॉस होकर के बंद हो गई। ये एक चीज है, जॉब है आदमी का, जॉब बाकी रहेगा तो उसके पास दौलत आएगी, जॉब में तरक्की होती है, सारी चीजें होती हैं। ये सब क्या है मेरे भाइयों? अल्लाह ताला की तरफ से इंतजाम होता है। जब अल्लाह का ये बंदा अल्लाह के लिए अपने माल में से निकालता है तो कस्टमर के दिल में अल्लाह ताला बातें डालता है कि इनके यहां से जाके सामान खरीदो। जो खर्च करते हैं उनके पास आता भी वैसे ही है, अल्लाह ताला देता भी वैसे ही है। इंसान खुद नहीं मेरे भाइयों कुछ, उसकी सिर्फ मेहनत होती है, मेहनत करना जरूरी है भी, लेकिन असल देने वाला तो अल्लाह ताला है। और उसने देने का वादा किया है यकीन के साथ, खर्च करो देखो वो जरूर देगा। ये मेरे भाइयों उसकी दूसरी शक्ल थी। तीसरी शक्ल जो इजाफा होता है, दुनिया के अंदर भी माल बढ़ता है मेरे भाइयों, जो कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि ये सदका माल में कमी नहीं करता है, तो वाकई माने में माल बढ़ता है। उसकी तीसरी शक्ल है कि बरकत होती है उसी माल में, बरकत होती है उसी माल में मेरे भाइयों। माल खत्म नहीं होता है, खर्च करते जाओ खत्म नहीं होता। अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हो के दौरे खिलाफत की बात नहीं, अल्लाह के रसूल सल्लम के जमाने में वो ये बात है अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हो के बारे में कि एक मरतबा कुछ लोग बाहर से आए थे तो उनको मेहमान बना लिया इन्होंने कि हमारे घर आइए, आपको हमारे घर खाना खाना है, हमारे साथ खाना। खाने के लिए उन्होंने कहा कि मैं तो लेट हो जाऊंगा, क्योंकि अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मशवरे में ये शरीक होते थे, तो मशवरा था ईशा की नमाज के बाद, तो मैं इस तरह लेट हो जाऊंगा। अपने बेटे से कहा कि मेहमान को खाना खिला देना, लेकिन मेहमान ने कहा कि नहीं, जब तक हमारे मेज़बान नहीं आएंगे हम खाना नहीं खाएंगे, हम उनके साथ ही खाएंगे। जब ये घर पहुंचे तो देखा कि मेहमान ने अभी खाना नहीं खाया है। मेजबान जिसको मेहमान नवाजी का शौक होता है, अगर मेहमान भूखा हो तो उसका दिल अंदर से तड़प जाता है। वो तो ऐसे सहाबी हैं अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हो, जिनका अल्लाह के रास्ते में खर्च करना तो जरबुल मिसाल है, वो एक मिसाल है लोगों के लिए। वो कहां जो है तड़प गए, इतने नर्म दिल आदमी और इतने नर्म मिजाज आदमी, लोगों को माफ करने वाले सब कुछ, लेकिन इतना गुस्सा आया उनको, इतना गुस्सा आया, तसव्वुर नहीं कर सकते आपकी जो है उनकी जैसी तबीयत रखने वाला शख्स इतना गुस्सा करे। अपने बेटे को, जो शादीशुदा बेटे थे, उनकी बीवी थी, फैमिली थी, सब कुछ, लेकिन उनको बहुत बुरा भला कहा उस मौके, कहा अब तक मेहमान खाना नहीं खाए, क्या कर रहे थे। अल्फाज कुछ इसी गुस किए हैं अरबी में, जो है बहुत ही सख्त किस्म के अल्फाज होते हैं, मैं वो अल्फाज नहीं बयान कर रहा हूं। इतना गुस्सा आया, कहा कि अगर ये बात है तो ठीक है, मैं नहीं खाऊंगा, जो कसम खा लिया ना खाने। उसके बाद खाना रखा गया मेहमानों के लिए, खाना रखा गया, मेहमान खाना खाते जा रहे थे और वो खाना और बढ़ता जा रहा था, खाते जा रहे थे बढ़ता जा रहा था। वही खाना मेरे भाइयों, बरकत की बात कर रहा हूं सिर्फ आपको, खाना वही है लेकिन वो खाना बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। सही बुखारी की हदीस, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने देखा कि ये खाना तो खत्म ही नहीं हो रहा है, ये तो बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। अल्लाह ताला की तरफ से खास बरकत नाजिल हो रही है। जब ये देखा कि इतना बाबरकती खाना ये, तो कहा कि वो कसम जो मैंने खा ली थी उसका तो कफारा दे दूंगा, मैं भी खाता हूं। उन्होंने भी जो है बैठ करके खाना शुरू कर दिया और खाया, फिर भी वो खाना पूरा के पूरा बचा हुआ था। दूसरे दिन सुबह में लेकर के गए वो खाना, बाबरकती खाना ये लेकर के गए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में, और ले जा करके पेश करते हुए कहा कि रात में ऐसा ऐसा हुआ,
वहाँ पे काफ़ी तादाद में कुछ बाहर से लोग आए हुए थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको खिलाया और सब ने पेट भर करके वो खाना खाया। तो ये चीज़ें होती हैं मेरे भाइयों दुनिया में, ये हदीसों में ये चीज़ें पाई जाती हैं। हमारा यकीन होना चाहिए, हमारा ईमान होना चाहिए कि हम जो निकालेंगे उससे कहीं ज़्यादा हमारा रब हमें इनायत कर देगा, हमें दे देगा। हमारा रब जो है उसके यहाँ कुछ कमी नहीं है, वो तो बेहिसाब देता है जिसको देता है। तो अल्लाह के रास्ते में निकालेंगे तो वो बेहिसाब देगा। जो ये तीसरी बात थी। चौथी बात इसमें ये कि ये इजाफे की एक शक्ल कहा जाता है, ये मानवी शक्ल है कि अल्लाह तबारक व ताला माल में बरकत इस तरीके से देता है कि घर की जो ज़रूरियात होती हैं आदमी की उसमें कमी रहती है। जो लोग अल्लाह के लिए माल नहीं निकालते, जब अल्लाह के लिए नहीं निकालते हैं तो उनका माल लॉस हो जाता है, कहीं जो है लाखों में कहीं करोड़ों में भी पैसे डूब जाते हैं। आप लोगों की ज़बानी ये सुनते रहते हैं कि मेरा अपना लॉस हो गया, ये हो गया, ये हो गया। तो ये एक मानवीय शक्ल है उसकी, तो डूब जाता है। और जिसने निकाला अपने माल की जगह तो उसका माल महफूज रहता है, वो नहीं डूबता है। तो ये भी तो एक तरह से उसके मुकाबले में देखेंगे तो इजाफा हुआ, ज्यादती हुई, तो एक शक्ल ये भी पेश की गई है। ये मसारे जो है बातें थी इजाफे की, ज्यादती की। मेरे भाइयों, ज़कात का जो दूसरा माना है तथहीर का माना, तो चंद बातें उसके बारे में जिक्र कर दूं कबल इसके कि वक्त ख़त्म हो। तथहीर का माना मेरे भाइयों, इससे पाकी सफाई होती है। ये पाकी सफाई किस चीज़ की? सबसे पहले ज़कात देने वाले की पाकी सफाई होती है, उसके दिल की पाकी सफाई होती है। इस ज़कात से आदमी का दिल पाक साफ हो जाता है। किस चीज़ से? दिल के अंदर अल्लाह तबारक व ताला ने एक बीमारी रखी है, उस बीमारी का नाम बुख्ल है। बुख्ल, शोह जो है, अरबी में शोह कहते हैं, शोह हिर्स, माल की हिर्स, माल के लिए शोह जो है बीमारी है ये इंसान के अंदर। और अगर किसी इंसान के अंदर ये बीमारी बहुत जड़ पकड़ लेती है तो फिर हलाल हराम की तमीज़ किए बगैर हमेशा इस कोशिश में रहता है कि और आए माल, और आए माल, और आए माल। जिसके बारे में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि अगर इंसान के लिए दो वादी भर करके अगर इनको जो है माल मिल जाए तो तीसरी वादी की भी ख्वाहिश करेगा, उसकी ख्वाहिश कभी ख़त्म नहीं होती। देख लीजिए ना पूरी दुनिया में आप जो है जिनके पास, जो दुनिया के मालदार लोगों की फहरिस्त है, जाके मालूम कर लीजिए कि अभी भी उनके अंदर माल जमा करने की कितनी हिर्स है, कितनी जो है लालच है। क्यों है ये? क्योंकि उनके दिल के अंदर वो बीमारी पाई जाती है। लेकिन जब अल्लाह का बंदा अल्लाह के लिए अपने माल की ज़कात निकाल देता है तो अल्लाह ताला इस बुख्ल से और इस हिर्स से, इस शोह से उसके दिल की इस बीमारी को दूर कर देता है, साफ कर देता है। वो कभी बखील नहीं हो सकता। इसीलिए कहते हैं कि मोमिन कभी बखील नहीं हो सकता, क्योंकि ये बीमारी उसके दिल से अल्लाह ताला निकाल देता है जब वो ज़कात निकालता है। तो दूसरी बात जो, ये जो सफाई ज़कात देने वाले की जो सफाई होती है वो गुनाहों से उसकी सफाई। अल्लाह ताला इस ज़कात की वजह से गुनाहों को मिटा देता है उसके। और ये ज़कात में दिया गया माल मेरे भाइयों, अल्लाह के रास्ते में खर्च किया गया ये माल, कल क़यामत के दिन साया बनेगा, ये कब्र के अजाब से बचाने का एक अहम जरिया ये सदका भी है। और ये भी हदीस में आता है कि सदका करने वाला कल क़यामत के दिन अर्श के साए में होगा। ये सारी चीज़ें हैं जो है ये, और जहन्नम से आज़ाद करने का बड़ा अहम जरिया, जहन्नम से आज़ादी का, वो सदका है, अल्लाह के रास्ते में देते हैं। तो गुनाह इससे पाक साफ हो जाते हैं, और जब गुनाह पाक साफ हो जाएंगे तो अल्लाह ताला के यहाँ जाएंगे तो जन्नत का रास्ता खुला हुआ मिलेगा और बाबू सदका से दाखिल होंगे इंशाअल्लाह। दूसरी बात, ये तो हो गई ज़कात देने वाले की दिल की सफाई।
और दूसरे ज़कात लेने वाले की भी सफाई होती है इसमें। ज़कात लेने वाले की सफाई कैसे होती है कि जो ज़कात लेने वाला शख्स है, यानी जो गरीब है, मिस्कीन है, जिनके लिए ज़कात का माल लेना जायज़ है, उनके दिलों में मालदारों के ताल्लुक से हसद की बीमारी आ जाती है। हसद तो आप जानते हैं कि जब आदमी किसी को किसी नेमत में देखता है तो जलन कुढ़न होती है उसे, उसके पास नेमत नहीं है, तो एक फितरी चीज़ है, ये दिल के अंदर चीज़ आती है। तो उन गरीबों और मिस्कीनों के दिलों में कहीं ना कहीं मालदारों को लेकर के हसद की ये बीमारी आने लगती है और उनकी ज़बानों से लान तान बद्दुआएं निकलती रहती है मालदारों के बारे में। लेकिन जब यही मालदार अपने माल की ज़कात लेकर के उस गरीब मिस्कीन के पास जाता है और उसको देता है, तो अल्लाह तबारक व ताला उस गरीब और उस मिस्कीन के दिल को हसद की इस बीमारी से साफ कर देता है। अब ये गरीब मिस्कीन तो इस मालदार का बड़ा एहसान मानता है, इसीलिए मैं कहता रहता हूँ कि अपने माल की ज़कात खुद ले जा करके अपने हाथ से दो। जिसको आप ज़कात देते हैं ना, वो आपका एहसान भी मानता है, वो आपको बड़ी एहतराम और बड़ी इज्जत की निगाह से देखता है, आपकी मोहब्बत उसके दिल में बैठ जाती है। वो जो नफरत थी, वो जो हसद था, वो जो बुग्ज था दिल में, वो बुग्ज, वो हसद, वो नफरत मोहब्बत में तब्दील हो जाएगा, उसके दिल को अल्लाह ताला पाक साफ कर देगा आपके ताल्लुक से। तो ये भी सफाई है मेरे भाइयों, इसके जरिए से माल की सफाई भी होती है। जो माल हमारे पास है, अगर हम उस माल की ज़कात निकाल देते हैं तो वो माल पाक साफ हो जाता है। और इसके बारे में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं ज़कात के लिए कि ज़कात बनु हाशिम के लिए जायज़ नहीं है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान के लोगों के लिए। और आपने ये कहा उसमें कि इन्नमा ही औसाखुन नास, ये तो लोगों के हाथ का मैल कुचैल है, ये यानी इसके जरिए से उनका बाकी माल तो साफ हुआ है। और जब ये माल जो साफ हुआ है तो समझिए कि उनके माल का जो मैल कुचैल था वो यही ज़कात है। इसीलिए जब तक आदमी मोहताज ना हो, गरीब ना हो, उसे ज़कात का माल कबूल नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये हकीकत में लोगों के माल का मैल कुचैल। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो ये सफाई हो जाती है मेरे भाइयों माल की। अगर ये माल की सफाई नहीं हुई तो कल क़यामत के दिन यही माल जो हम अपने पास रखते हैं, यही माल, हदीस में आता है, कुरान की आयत में भी है कि ये माल कल क़यामत के दिन जो है तख्तियों की शक्ल में गरमाया जाएगा, ये सोना और चांदी, और उससे उनकी पेशानी को, उनकी पीठ को और उनके पहलुओं को दागा जाएगा। और हदीस में आता है कि यही माल अजदहे की शक्ल में आएगा और आकर के उसको डसेगा, वो भी खास तरीके से होंठ पर डंक मारता रहेगा, डंक मारता रहेगा। जब माल की सफाई हो जाएगी तो ये माल महफूज हो जाएगा और क़यामत के दिन ये वो कंज नहीं होगा, जिस कंज की वजह से, जिस माल को ज़खीरा करने की वजह से क़यामत के दिन बड़े सख्त किस्म की वईद सुनाई गई है, तो इंसान उससे बच जाता है। तो ये मेरे भाइयों माल की सफाई, इसीलिए मैं हमेशा ये बात कहता रहता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको देने वाला बनाया है, ज़कात देने वाला बनाया है, तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करो, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करो कि उसने देने वाला बनाया है, वो उसी ने दिया है, उसी का दिया हुआ है मेरे भाई, हमारा कुछ नहीं है, जो कुछ भी है उसी की तरफ से है, बस उसका कर्म है कि उसने देने वाला बनाया, लेने वाला नहीं। और दुआ भी करते रहो हमेशा कि अल्लाह ताला हमेशा देने वाला बनाए, लेने वाला ना बनाए। और जो भी लोग जो वाकई मोहताज हैं, गरीब हैं, उन्हें ज़कात का माल लेना चाहिए। मैं ये नहीं कहना चाह रहा हूँ कि जो है नहीं, अब उनके लिए जो है वो कुछ अपने अंदर तंगी महसूस करें, नहीं, आप लीजिए अगर आप मोहताज हैं,
आप वाकई माने में मुस्तहिक हैं लीजिए, लेकिन अपने रब से दुआ भी करते रहिए कि इस साल तो मैंने ले लिया लेकिन रब्बुल आलमीन आइंदा साल मुझे ऐसा बना दे कि मैं खुद देने वाला बन जाऊं। दुआ करते रहे, अल्लाह ताला से मांगे, वो देने वाला है, वो देगा, वो इनायत करेगा। तो मेरे भाइयों, इससे माल की भी सफाई होती है और आखिरी बात, इससे सोसाइटी की भी सफाई होती है, सोसाइटी समाज और सोसाइटी की भी सफाई होती है। कहा यह जाता है और ये चीज है भी, हकीकत भी है, कि जब इंसान की जरूरत होती है तो बहुत से लोग होते हैं जो जरूरतमंद तो होते हैं लेकिन किसी के सामने हाथ नहीं फैलाते। ऐसे बड़े हैं अल्लाह के नेक बंदे कि उनको शर्म आती है, वो हाथ नहीं फैला सकते किसी के सामने। ये भीख मांगने वाले अलग होते हैं, ये मुस्तहकीन में से नहीं आते। मैं पहले ये बताया हूँ आपको, जो गरीब मिस्कीन हैं, जो लोगों के सामने हाथ नहीं फैलाते हालांकि वो ज़रूरतमंद होते हैं, उनकी ज़रूरतें पूरी नहीं होती हैं, तो क्या करते हैं ऐसे लोग, कभी चोरी पे उतर आते हैं। तो समाज के अंदर इसकी वजह से बदअमनी फैलती है, चोरी चमारी डकैती और इस तरह की चीजें जो समाज की बुराइयां कहलाती हैं, ये समाज में बुराइयां पैदा होती हैं। कितनी ख्वातीन होती हैं, जब उनके जो है घर के खर्चे पूरे नहीं होते हैं तो अपना जिस्म बेचने के लिए तैयार हो जाती हैं, अपनी चीजें। तो ये सब क्या है, ये समाज की बुराइयां हैं मेरे भाइयों। जब ज़कात की माल निकाली जाती है और ज़कात उसके मुस्तहिकीन तक पहुंच जाए तो समाज भी पाक साफ रहेगा और समाज में ये बुराइयां नहीं बन पाएंगी। तो आपने समझा कि ज़कात का ये लफ्ज़ उसकी कितनी अहमियत है मेरे भाई। इस इबादत के लिए अल्लाह ताला ने क्या लफ्ज़ इस्तेमाल किया, ज़कात का और सदका का। हमें भी वही लफ्ज़ इस्तेमाल करना चाहिए क्योंकि इन दो अल्फाज में आपने महसूस किया कि कितनी चीज़ें हैं जो सिमट करके आ गई हैं। और हमेशा जब हम ज़कात निकालते हैं तो इसी तसव्वुर के साथ, इसी ईमान के साथ, इसी अकीदे के साथ हम निकालते हैं तो अल्लाह ताला के यहाँ हमें इसका पूरा भरपूर फ़ायदा मिलेगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला हम सबको अपने माल की पूरी पूरी ज़कात निकालने की तौफीक इनायत फरमाए। जो भी लोग अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं अल्लाह ताला उनके देने को कबूल फरमाए और उनकी ये नेकी कल क़यामत के दिन अल्लाह ताला उनके नामे आमाल में और उनके मीज़ान में इतना वज़नी इस नेकी को कर दे कि उनकी नेकियों का पलड़ा भारी हो जाए। आमीन। अक़ूलु क़ौली हाज़ा वअस्तग़फिरुल्लाह लि वलकुम वलिसाइरिल मुमिनीन फ़स्तग़फिरूहु इन्नहु अल-ग़फ़ूरु रहीम। रब्बुल आलमीन।